तो हेलो गाइस, तो आज मैं जब दुकान पे आया तो देख रहा हूँ भाई जी भाई झाड़ू मार रहे हैं। तो मैं फटाफट से फ्रिज पे कपड़ा मारने के बाद गाइस देखता हूँ तो दिलीप भैया पूजा कर रहे हैं। तो दिलीप भैया का पूजा खत्म होने के बाद गाइस हम लोग निकल चुके काम के लिए। तो उधर से आने में बहुत हम लोग को लेट हो चुका गाइस। तो मैं आके घर पे फटाफट से खाना खा लिया। खाना खाने के बाद गाइस जब दुकान पे आया तो देख रहा हूँ तो भैया कलर मार रहे फ्रिज पे। तो मैं भी थोड़ा मदद कराते हुए मैं निकल चुका गाइस। तो शाम हो गया गाइस। तो देखता हूँ कि एक कर्नाटक वॉशिंग मशीन जाएगा। तो यही वॉशिंग मशीन है गाइस जो कर्नाटक जाएगा।